Good morning, dear students. As you all know that the world is suffering from the pandemic coronavirus disease. So our school is trying to attempt to make you people be engaged through the syllabus. Our book which we will be using in the course is Srijan, but for studying or for teaching you, I am using Nutan because that only book I am having. Don't worry for the notes. I'll be sending you the pictures of whatever pages what I am teaching you on the in the online video. I'll be sending you that in the WhatsApp group. So keep in touch with the WhatsApp. We'll be starting from chapter number 1, that is reproduction in organism. So start करने से पहले there are some terms which you must be clear with. First is lifespan. What is lifespan? Lifespan is the period from the birth to the natural death of the organism. Natural death, this term natural death is very important because accidental death is not included in that. So this is one homework for you. I am giving you the names of 5 animals. You have to just find it out the lifespan of that animals. For example, elephant, tortoise, dogs, cats, butterfly. You have to find out the average lifespan. Coming on to the reproduction. Reproduction is a process of development of new individual. This new individual can be created either it is either similar, exactly similar to the parents, या तो parents एकदम ही similar हो सकते हैं, या फिर there may be some variations in that which occurs in human beings. हम human beings के case में भी variations होते हैं. So reproduction on the basis of this is actually classified in 2 types, asexual and sexual. What happens in asexual reproduction? I know you people are aware, but still I'll be just explaining you in very brief that asexual reproduction is that type of reproduction in which 2 sexes are not involved. One individual is capable of producing multiple organisms or even one organisms. Okay. And in sexual reproduction, what happens? 2 different gametes are there. They come closer. They fuse with each other. They form zygote, and that zygote further develop into an organisms. Is this point clear to everybody? I think it is. Now coming on to the different types of asexual reproduction. Asexual reproduction is of multiple types. फर्स्ट इज बाइनरी फ्यूजन विच इज़ वेरी कॉमन. आपने पढ़ा भी है, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, अमीबा में बाइनरी फ्यूजन होता है. मल्टीपल फ्यूजन, बडिंग, गैम्यूट फॉर्मेशन, रीजनरेशन, फ्रेगमेंटेशन एंड स्पोर्स. ओके, बाइनरी फ्यूजन आई थिंक एवरीबडीज नोज. किस में होता है ये? दिस बाइनरी फ्यूजन टेक प्लेस इन अमीबा. वॉट हैपन्स इन दिस बाइनरी फ्यूजन? वन अमीबा एक्चुअली डिवाइड्स इट इंटू 2 अमीबी. ओके, दिस इज बाइनरी बिकॉज बाइनरी सिंपली बाइनरी मीन्स होता क्या है? बाइनरी मतलब ही होता है 2. ओके, तो एक अमीबा जब 2 में डिवाइड होता है दैट इज बाइनरी फ्यूजन. बट वॉट हैपन्स इन मल्टीपल फ्यूजन? मल्टीपल मीन्स एक से ज़्यादा. तो वन वन अमीबा इज डिवाइडेड इन टू मल्टीपल अमीबिलाई, देन दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज मल्टीपल फ्यूजन. एक्चुअली क्या होता है इस मल्टीपल फ्यूजन में? ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन, जब अनफेवरेबल कंडीशंस आती हैं, अनफेवरेबल कंडीशंस लाइक टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाना या बहुत ज़्यादा कम हो जाना, बहुत एक्सेस पीएच बढ़ जाना, इस टाइप की कंडीशंस में क्या होता है? अमीबा जो है वो अपने सराउंडिंग में 3 लेयर बना लेता है. 3 लेयर, जैसे हम लोग कैसे ठंडी, जब बहुत एक्सट्रीम ठंडी होती है तो हम कोशिश करते हैं कि अपने आप को 3 से 4 चादरों से या ब्लैंकेट से कवर कर ले, 1 से 2 से कवर कर ले, ताकि हम अपने आप को बचा सकें. सिमिलरली अमीबा भी वही करता है कि जब अनफेवरेबल कंडीशंस आती है तो अपने सराउंडिंग में ये 3 लेयर बना लेता है. ओके, एंड इनसाइड दीज 3 लेयर्स, इन 3 लेयर के अंदर क्या होता है? द न्यूक्लियस कीप्स ऑन डिवाइडिंग. न्यूक्लियस डिवाइड होता रहता है और जैसे ही नाउ दिस न्यूक्लियस विच इज डिवाइडिंग, इसको हम एक नाम भी देते हैं, दैट इज कॉल्ड एज सूडो स्पोरेंजियो फोर्स. इसको बोलते हैं सूडो स्पोरेंजियो फोर्स. जैसे ही फिर दोबारा से फेवरेबल कंडीशंस आती हैं, उस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो लेयर बनी हुई है, जो सिस्ट बना हुआ है, दैट बर्स्ट, ये जो लेयर है ये बर्स्ट हो जाती है और डिफरेंट डिफरेंट अमीबुलाई, इसको अमीबुलाई भी हम बोलते हैं,
this amoeboloid divides it into multiple amoeboli and which further develops as amoeba. यही amoeboloid बाद में जाता है कि amoeba बना लेता है. Okay? यहाँ तक क्लियर है. बाइनरी फ्यूजन में एक अमीबा दो अमीबा बनाता है, मल्टीपल फ्यूजन में एक अमीबा मल्टीपल अमीबुलाई बना देता है. कमिंग ऑन टू बडिंग, बडिंग एक्चुअली होता किस किस में है, एक तो ईस्ट में होता है, एक हाइड्रा में होता है. तो एक्चुअली होता क्या है इसमें कि एक स्मॉल टाइप की बड अपीयर होना स्टार्ट हो जाती हैं. सपोज ये एक ईस्ट है, सेक्रोमाइसिस सर्विसेस. क्या हुआ, उनकी बॉडी में एक स्मॉल टाइप की बडिंग स्टार्ट हुई, एक स्मॉल जिसे हम कहते हैं स्मॉल बड अपीयरेंस स्टार्ट हुई, बल्जिंग स्टार्ट हुई. दैट बल्ज कीप ऑन ग्रोइंग, ये बल्ज जो है वो कीप बढ़ता रहेगा, कब तक बढ़ता रहेगा, जब तक एक इसकी डेफिनेट साइज नहीं आ जाती. अनटिल एंड अनलेस अ स्पेसिफिक साइज इज अचीव्ड इट विल कीप ऑन ग्रोइंग. और जैसे ये साइज अचीव हो गया इट विल डिटैच फ्रॉम द पेरेंट ऑर्गेनिज्म. जो इसका पेरेंट ऑर्गेनिज्म है, जो इसका पेरेंट है ईस्ट या हाइड्रा है, ये उससे डिटैच कर जाएगा एंड इट विल स्टार्ट डेवलपिंग सेपरेटली. तो ये सेपरेटली डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा. ठीक है, ये तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा. कमिंग ऑन टू गेम्यूल फॉर्मेशन, गेम्यूल फॉर्मेशन क्या होता है, ये होता किस में सबसे पहले, थकस इन स्पॉन्जेस. ओके, दीज स्पॉन्जेस आर फाउंड इन वाटर, वाटर में पाए जाते हैं. तो ये एक्वेटिक लाइफ के लिए बेसिकली होता है. जैसे बडिंग क्या होता है, ये एक्सोजीनस बड है, एक्सोजीनस यानी बॉडी से बाहर डेवलप कर रहा है. लेकिन गेम्यूल फॉर्मेशन क्या होता है, एंडोजीनस बडिंग होता है, यानी शरीर के अंदर बर्ड्स बन रहे हैं. सिमिलरली अंदर बर्ड्स बनते हैं, जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस आई ये बर्ड्स जो है वो रिलीज हो जाएंगे वाटर में एंड इट विल फर्दर डेवलप इनटू न्यू स्पॉन्जेस. ओके, रीजनरेशन पे आते हैं. रीजनरेशन का एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल मैं तुम लोगों को बताऊंगी कि यू पीपल मस्ट हैव सीन लिजार्ड्स एट योर होम. कई बार हम देखते हैं कि उनकी पूंछ कट जाती है लेकिन स्टिल वो ग्रो कर जाते हैं. तो ये एक्चुअली रीजनरेशन की वजह से होता है. कि रीजनरेशन मतलब कि अगर बॉडी का कोई भी पार्ट लूज कर गया, कट गया, तो बोथ विल डेवलप एज अ न्यू ऑर्गेनिजम्स. फॉर एग्जाम्पल हम बात करें यूलोथ्रिक्स, उसमें भी ये रीजनरेशन वाला फिनोमेना पाया जाता है. प्लेनेरिया, एक्चुअली सॉरी यूलोथ्रिक्स नहीं होगा, यूलोथ्रिक्स विल कम अंडर फ्रेगमेंटेशन, प्लेनेरिया हो गया. तो दीज ऑर्गेनिजम्स कम अंडर रीजनरेशन. कमिंग ऑन टू फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन के एग्जाम्पल्स हैं फिलामेंटस एल्गी, स्पायरोगायरा हो गया और इसका हो गया यूलोथ्रिक्स. दिस स्पायरोगायरा एंड यूलोथ्रिक्स दीज आर द फिलामेंटस एल्गी. अब ये फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, नाम से समझा करो कि मतलब क्या बताना चाह रहा है. फ्रेगमेंटेशन यानी फिलामेंटस होंगे, कुछ फिलामेंट्स के फॉर्म में ही होंगे. अगर ये कहीं से भी कट हो गया, फ्रेगमेंट्स जनरेट हो गए, तो दिस फ्रेगमेंट्स आर अगेन कैपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग न्यू ऑर्गेनिजम्स. तो ये हो जाता है फ्रेगमेंटेशन में. इतनी बातें मेरे ख्याल से क्लियर होंगी. एग्जाम्पल्स मैं तुम लोग को पिक्चर फोटोज व्हाट्सएप पे मैसेज कर दूंगी तुम लोग को. एक बार मैं पढ़ा रही हूँ, फिर भी तुम लोग जाकर के एक बार रीड ज़रूर करना. ओके, अब इसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का लास्ट टॉपिक है स्पोर्स. स्पोर्स क्या है, वही जो हम बर्ड्स बोलते हैं वही स्पोर, उसी को हम स्पोर्स भी बोलते हैं लेकिन हम उसको डिफरेंट नेम देते हैं. वन इज जू स्पोर्स एंड अनदर इज ए प्लानोस्पोर्स. अब ये जो डिफरेंस हुआ ये किस चीज़ के बेसिस पे, ऑन विच बेसिस, दीज आर ऑन द बेसिस ऑफ देयर मोटेलिटी, मूवमेंट के बेसिस पे. अगर स्पोर्स मोटाइल हैं, ये स्पोर्ट्स है, अगर ये मूव कर सकते हैं तो इसको हम बोलेंगे जू स्पोर्ट्स. ओके, और अगर ये नॉन मोटाइल है, मूव नहीं कर सकते हैं, तो वी विल से इट एज ए प्लानोस्पोर्स. अब ये देखो ये मूव किसकी वजह से करता है, फ्लैजिला, फ्लैजिला इसमें प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से ये मूव करता है. तो अगर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि आउट ऑफ दीज टू विच स्पोर्ट्स इज हैविंग फ्लैजिला, तो ऑब्वियसली दैट विल बी जू स्पोर्ट्स बिकॉज इट इज मोटाइल. ओके, एग्जाम्पल भी है, पाइथियम कम्स अंडर, पाइथियम जो है वो रीजनरेट करता है, स्पोर्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करता है एंड दैट स्पोर्स इज जू स्पोर्स. और लाइजोपस जो है वो ए प्लानोस्पोर्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करता है. तो आई थिंक ये एसेक्सुअल वाला अपना टॉपिक क्लियर हो गया.
एक बार फिर से क्विकली देख लेते हैं विद इन टू मिनट्स. बाइनरी फिजन में क्या होता है, एक अमीबा दो अमीबुलाई बना देता है. मल्टीपल फिजन में एक अमीबा के सराउंडिंग में अनफेवरेबल कंडीशन, हाई टेम्परेचर हो रहा है, लो टेम्परेचर हो रहा है, एक्सट्रीम पीएच बढ़ रहा है, ऑक्सीजन लेवल सडनली बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रहा है, तो इन सब कंडीशन से बचने के लिए अमीबुलाई ने क्या किया, अपने सराउंडिंग में तीन लेयर बना ली. वो तीन लेयर कब तक बनी रहेंगी, जब तक वो अनफेवरेबल कंडीशन है. जैसे ही वो अनफेवरेबल कंडीशन ख़त्म होती है तो दैट अमीबुलाई जो अंदर न्यूक्लियस डिवीजन से जो अमीबुलाई बने हैं दैट विल बी रिलीज इनटू द एटमॉस्फेयर और वहाँ पे वो जा करके अमीबा बनाना स्टार्ट कर देगा. कमिंग ऑन टू बडिंग, बडिंग में बल्जिंग स्टार्ट होती है. बल्ज हुआ, बल्ज बढ़ता गया कब तक बढ़ता रहेगा, जब तक कि वो दो इंडिविजुअल्स ना बना लें. गैम्यूल फॉर्मेशन, बडिंग में एक्सोजिनस बर्ड बन रहे हैं, इसमें इंडोजिनस बर्ड बन रहे हैं, शरीर के अंदर ही बर्ड्स बन रहे हैं, शरीर के अंदर बर्ड्स बनते जा रहे हैं. दिस बर्ड्स आर एक्चुअली कॉल्ड एज गैम्यूल. अब जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आई, ये भी इसका जो ओपनिंग है दैट विल बी ओपेंड एंड इट विल रिलीज दिस गैम्यूल्स इन द वाटर और वेयर एवर इट इज, वहाँ पर जा करके ये न्यू ऑर्गेनिज्म डेवलप करेगा. रीजनरेशन में क्या हो रहा है, रीजनरेशन में कोई भी बॉडी का पार्ट्स जो है वो रीजनरेट करके एक न्यू ऑर्गेनिज्म बना रहा है. फ्रेगमेंटेशन में अगर जो फिलामेंटस फंगी है उनका कोई भी पर्टिकुलर फिलामेंट कट गया है तो वो फिर न्यू ऑर्गेनिज्म बना सकता है. स्पोर्स दो टाइप के हैं, जू स्पोर्स जो कि मोटाइल होते हैं, ये जो स्पोर्स है वो जर्मिनेट कर जाते हैं और एक न्यू ऑर्गेनिज्म से बना देते हैं, जो कि तुम लोगों ने क्लास 11th में फंगाई के केस में देखा होगा. फंगाई के केस में हम लोगों ने देखा था ना, कोनिडियो स्पोर्स बन रहे थे. कोनिडिया कुछ याद आ रहा है, कोनिडिया पढ़ा था हम लोग ने. तो वो जो स्पोर्स होते हैं वो एक न्यूट्रिशन मीडियम पे एक सफिशियंट जो उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइडेड रहता उसी में ग्रो करके ये न्यू ऑर्गेनिज्म